जाए, कागज को छोड़ दूँ, छोड़ दिया जाए या मार दिया जाए, बोल तेरे साथ क्या लूट दिया जाए। दादाजी के मुंह में एक भी दांत नहीं बचा और दादाजी मारने की बात कर रहे हैं। अरे दादाजी इतना अच्छा सुर मत लगाइए, वरना सुर लगाने के चक्कर में आपके प्राण कब निकल जाए किसी को पता नहीं चलेगा। लेकिन यार ये एक बात तो है, कलाकार के लिए उम्र मायने नहीं रखती, ऐसे कलाकारों के लिए 1 लाइक तो बनता है। और अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पर फूट फेंक के मारो या फिर मोमबत्ती, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए।